मैं डॉक्टर रतनपाल सिंह गंगवार वर्तमान में एज क्रिटिकल केयर फिजिशियन प्रैक्टिस कर रहा हूँ बरेली में। दो अस्पताल हैं, एसाद क्रिटिकल केयर हॉस्पिटल, यहाँ का आईसीयू और यहाँ का ओपीडी मैनेज करता हूँ क्रिटिकल केयर, और अपेक्स मल्टी सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल जो बरेली में महानगर के सामने है, वहाँ पे भी क्रिटिकल केयर डिपार्टमेंट देखता हूँ, डायरेक्टर क्रिटिकल केयर मेडिसिन में। आज हम क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज पे बात करेंगे, जानेंगे कि क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज क्या होती है, कैसे होती है, और उसका इलाज कैसे करते हैं, बचाव कैसे करते हैं। कुछ इन चीजों पे हम विचार अपने साझा करेंगे आपके साथ। क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज बेसिकली ये जो हमारा लंग्स है, लंग्स में छोटे छोटे यूनिट्स होते हैं एल्वुलाई, और उसके जो रास्ता जहाँ जिससे हवा जाती है मुंह के रास्ते से और श्वास नली से होती हुई उन एल्वुलाई तक हवा जाती है, तो जो टर्मिनल पार्ट एल्वुलाई का होता है उसमें अगर कोई प्रॉब्लम आ जाए, उसमें वो डैमेज हो जाए, उसकी जो बाल है, दीवार है, वो कमजोर पड़ जाए, या एल्वुलाई छोटा जो यूनिट है जिससे कि गैसेस का ट्रांसफर होता है अंदर और बाहर, ऑक्सीजन अंदर जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर आती है उससे, तो एल्वुलाई में डैमेज हो जाए, तब हम उसको क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज बोलेंगे। अगर एल्वुलाई में डैमेज होता है, एल्वुलाई फूलने लगता है, या कई सारे एल्वुलाई डैमेज होकर के एक दीवार बना लेते हैं, बुल्ला फॉर्म करने लगते हैं, तो इसके लिए हम एम्फाइसेमा बोलते हैं। दूसरा, अगर टर्मिनल जो पार्ट है उस रास्ते का, जिसको हम टर्मिनल ब्रोंक्यूल्स बोलते हैं, उनकी दीवार कमजोर हो जाए, दीवार कमजोर होने की वजह से वो सख्त ना हो और वो जब सांस बाहर छोड़ रहे हो वो कोलैप्स हो जाए, जिससे कि हवा बाहर ना निकल पाए, तो अंदर हवा की ट्रैपिंग होने लगेगी। हवा बेसिकली वहां पे कार्बन डाइऑक्साइड युक्त हवा होगी, तो कार्बन डाइऑक्साइड अंदर रुकने लगेगी, और कुछ जब सांस ले रहे होंगे तब भी अंदर जाने में कठिनाई होगी सांस को एल्वुलाई तक पहुंचने में, तो ये हम इसको क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस कहते हैं। तो बेसिकली क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज दो चीजों से मिलकर के होती है, इसमें दो एंटाइटीज होती हैं, एक क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस और दूसरा एम्फाइसीमा। क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस में नली में दिक्कत होती है और एम्फाइसीमा में एल्वुलाई में दिक्कत होती है। ये ज्यादातर स्मोकर्स में मिलती है, या गांव में काम करने वाली महिलाएं हैं जो चूल्हे पे काम करती थी, या कोई ऐसी जगह भट्टी है जहाँ काम करते हैं, या माइनिंग है कहीं पे, या खदान हो रही है, कुछ लोग जो धुलाई का काम करते हैं, कपड़े उपड़े बनाते हैं, डस्ट पार्टिकल्स जिनके जाएंगे, तो बेसिकली स्मोकर्स है और इस तरह के जो वर्कर्स हैं उनमें ये बीमारी मिलती है। कभी कभी ये बीमारी कुछ आनुवंशिक कमियों की वजह से मिलती है, जैसे कि अल्फा एंटीट्रिप्सिन एक एंजाइम होता है, अगर उसकी शरीर में कमी हो जाए तब भी हम ये बीमारी मिलती है। इसके लक्षण क्या क्या होते हैं हम इस पर बात करेंगे। क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस को ब्लू ब्लोटर्स, उसके जो मरीज होते हैं उन्हें ब्लू ब्लोटर्स भी बोलते हैं, उनके नीले हो जाते हैं, वो होंठ नीले हो जाएंगे या काले तरह के होंठ हो जाएंगे। और जो एम्फाइसीमा के मरीज होते हैं उनको पिंक ब्लोटर्स बोलते हैं, उनके होंठ पिंक हो जाएंगे। तो ये इस तरह से अलग अलग उनके लक्षणों के आधार पर नाम दिए गए हैं। दोनों को मिला जुला लक्षण होते हैं, अलग अलग लक्षण कर पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन फिर भी सबसे महत्वपूर्ण सांस फूलेगी, और सांस भी अधिक उम्र के मरीजों में होती है। ये बीमारी ही अधेड़ उम्र के मरीज के बाद ही होती है, नॉर्मली यंग एज की बीमारी नहीं है ये। तो 30 से अधिक एज होती है यूजुअली इनकी, 30 से कम एज पे ये नहीं होती है। तो सांस फूलेगी, खांसी आएगी। इनको अगर लक्षणों में देखेंगे तो ये इनकी जो मांसपेशियां हैं गर्दन की, उनमें काफी ऐसे लगता है जैसे बहुत ताकत से सांस ले रहे हैं ये। नाक के नथुने हैं वो फैलते सिकुड़ते रहते हैं, और नीचे वाले होंठ इनके बाहर की तरफ आ जाते हैं, जैसा कि पहले बताया कि अगर सीओपीडी है तो होंठ नीले पड़ जाएंगे, और अगर एम्फाइसेमा है तो होंठ पीले हो जाएंगे। देखा गया है इनमें कि जो उंगलियां हैं, नाखून है, वो मोटे हो जाएंगे और पैरेट शेप्ड हो जाते हैं, मोटे, और चोंच उसकी जो तोते की चोंच होती है उसके आकार के हो जाते हैं, जिसको हम क्लबिंग बोलते हैं। क्लब या एक जो हमारी मैच स्टिक होती है, मैच स्टिक के टाइप के हो जाते हैं हमारे नाखून हाथों के। तो इस तरह के लक्षण हमें मिलते हैं। अगर हम इसको और कैसे पता करेंगे तो जांच करा सकते हैं। जांच में रूटीन जांचें तो होती हैं, जैसे कि हमारे सीबीसी है, ब्लड की जांचें हैं, वो तो कराएंगे।
जो स्पेसिफिक जांचें हैं इसमें एक एक्सरे चेस्ट, तो हम जब भी कभी एक्सरे चेस्ट कराएंगे उसमें हमें एक्सरे में अगर क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस होगी, जो ब्रोंकोवास्कुलर मार्किंग्स होती हैं यानी खून की नलियां और श्वास की नलियों मोटी हो जाती हैं और वो हमें दिखाई देती है, तो हम ये कहते हैं कि प्रोमिनेंट ब्रोंकोवास्कुलर मार्किंग होगी। ऐसे ही एम्फाइसीमा होगा, उसमें कोई बहुत सारे एल्वेलाई टूट के बड़ा सा एक कोई बड़ी एक कैविटी बन गई जिसको बुल्ला बोलते हैं, वो बन गया है, तो बुल्ला हमें दिखाई दे जाएगा। और एक्सरे में देखेंगे तो जो एक्सरे एक ट्यूबुलर शेप हो जाता है। नॉर्मली हमारा ऊपर पतला होता है, नीचे चौड़ा छाती होती है, लेकिन इनमें एक बिल्कुल ट्यूब के लाइफ का चेस्ट हो जाता है और रिब्स के बीच का स्पेस भी बढ़ जाता है। तो ये तो एक्सरे की फाइंडिंग होगी। दूसरा स्पेसिफिक टेस्ट हम पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट करा सकते हैं, पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट, पीएफटी। पीएफटी की मशीन आती है, उस मशीन में अगर हम हवा फूकेंगे तो वो हमें बता देती है कि कितनी हवा बाहर आ रही है। तो हम देखते हैं कि पहले सेकंड में नॉर्मली जो हम सांस गहरी लेकर के बाहर छोड़ते हैं तो लगभग 3 सेकंड में हम लगभग पूरी सांस बाहर निकाल देते हैं। लेकिन ये जो मरीज होते हैं सीओपीडी की, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी मरीज डिजीज के मरीज होते हैं, इनमें चूंकि हमने बताया कि एल्वुलाई के ऊपर जो टर्मिनल ब्रोंक्यूल होता है, छोटी सी दस्ता होती है, उसमें रुकावट आ जाती है, मोटा हो जाता है, सूज जाता है, तो बाहर निकालने में कठिनाई होती है। अंदर हवा ऐसे ही ट्रैप्ड रहती है एल्वुलाई के अंदर, तो एल्वुलाई से हवा, ज्यादा हवा ट्रैप्ड रहती है, तो उसे बाहर निकलने में समय अधिक लगता है। दूसरे समय शुरुआत में जब पहले सेकंड में समय और ज्यादा लगता है। नॉर्मल लंग में करीब 75% हवा ऐसी निकल जाती है जिसको हम FEV1 बोलते हैं। फोर्स जो वॉल्यूम होता है, एक्सपिरेटरी वॉल्यूम जिसको हम तेजी से सांस लेके बाहर निकालते हैं, वो लगभग 75% पहले सेकंड में निकल जाता है, जबकि इन मरीजों में इस एक सेकंड से 75 नहीं और 50 या 40% की एक सेकंड पूरा हवा बाहर निकलेगी। तो कहते हैं कि FEV1 बढ़ जाएगा, वाइटल कैपेसिटी इनकी घट जाएगी। तो ऐसे हम देख लेते हैं, उन पर कुल मिला के उसमें चेंजेस आने लगते हैं और उससे थोड़ा हम आइडिया ये भी लगा लेते हैं कि ये क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज का मरीज है या कि किसी दूसरे फेफड़े के मरीज का डिजीज है। पेरेन्काइमल जो हमारा लंग की पेरेन्काइमा होती है उसकी बीमारी है बेसिकली ये पूरे लंग में ऐसा नहीं कि किसी नली की हो या पूरे केस की हो, ये बीमारी लंग के पेरेन्काइमा मिलके बनी होती, छोटे छोटे जो हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है उससे और एल्वुलाई से मिलकर के बनी होती पेरेन्काइमा। तो ये एक पेरेन्काइमल बीमारी है। तो इस तरह से हम जांच करके इसको पता कर सकते हैं। अब आता है कि बचाव कैसे करेंगे। तो बचाव में चूंकि हमने बताया कि ये ज्यादातर स्मोकर्स में होती है, तो सबसे पहले तो हम अगर कोई स्मोक कर रहा है तो सजेशन ऑफ स्मोकिंग करें, उससे बोलें कि भाई आप स्मोकिंग नहीं कर सकते हो, धीरे धीरे स्मोकिंग छोड़ दें। हमारी सरकार भी ध्यान दे रही है, जैसे चूल्हा जो गांव में चलाती थी माताएं बहनें, तो गवर्नमेंट ने वहां सिलेंडर देने शुरू कर दिए, तो इस पर उन्होंने विचार किया है कि भाई सांस की मर्ज उनको हो जाती, सीओपीडी हो जाती है, तो जहां भी चूल्हा चल रहा है, कोई स्वयंसेवी संस्थाएं या सरकार भी उन्हें चूल्हा प्रोवाइड करा दे रही है, तो वो उनको सलाह दी जाए कि भाई नहीं, आप चूल्हे में नहीं करेंगे। अगर किसी को ये बीमारी हो गई है और किसी का काम इस तरह का है धुएं वाला, तो धुएं से दूर वो काम करे। कई बार घरों में हम यूं ही महक के लिए बहुत सारी डेली की डेली धूप बत्ती अगरबत्ती ये सब जला देते हैं, तो ऐसा ना हो कि क्लोज्ड एक एनवायरनमेंट में हम ये जलाएं, तो उसको भी अवॉइड करें। घर में जिसमें ठंड होती है उसमें गर्म बनाने के लिए हम अंगीठी चला देते हैं, या ऐसी लकड़ी किसी ग्रामीण क्षेत्र में लकड़ी या उपले जला करके धुआं बना देते हैं, तो वो भी ना करें। जो डस्ट पार्टिकल्स हमारे अंदर जा रहे हैं उनसे बचने के लिए मास्क का इस्तेमाल करें। अच्छा, ये मरीज इस तरह से हम बचाव कर सकते हैं। दूसरा सबसे जरूरी बचाव इन मरीजों में होता है वो इन्फेक्शन का है। ये बहुत प्रोन होते हैं वायरल इन्फेक्शन के लिए, और नॉर्मली इन्फ्लुएंजा वायरस इन मरीजों में बहुत आसानी से लग जाता है। अब इन्फ्लुएंजा वायरस से भी बचाव के लिए इन्फ्लुएंजा वैक्सीन आती है, तो इन्फ्लुएंजा वैक्सीन साल में एक बार लगती है और कोई महंगी वैक्सीन नहीं है, वो हम लगा सकते हैं। दूसरा, खाने पीने में भी ध्यान देना चाहिए। ज्यादातर सेकेंडरी जो वायरल इन्फेक्शन होते हैं वो ठंडी चीजों से होते हैं, तो आइस की चीजें हैं, कोल्ड जितनी भी चीजें हैं उनको अवॉइड करें। कुछ लोग एलर्जिक होते हैं, एलर्जी को डस्ट पहले ही बता चुके, डस्ट से एलर्जी हो सकती है, सिट्रस फ्रूट से एलर्जी हो सकती है, जैसे कि आपके लेमन है,
ऑरेंज है या फिर कर्ड है, इन चीजों से एलर्जी हो सकती है। वो हर किसी को एक अंदाजा लग जाता है वो क्या खाने के बाद उनकी सांस अधिक फूलती है। तो ऐसा कोई चीज अगर उनको एलर्जिक है किसी भी चीज से, तो उसे अवॉइड करनी चाहिए, वो चीज नहीं लेनी चाहिए। अब हमने बचाव की बात कर ली, आगे हम देखते हैं कि इलाज क्या क्या इसका उपलब्ध है। तो इसको क्योर करने का तो कोई इलाज नहीं, क्योंकि हम पहले इसकी पैथोलॉजी में देख चुके हैं कि ये डैमेज है बेसिकली। एल्वुलाई जितने डैमेज हो गए वो तो हो गए। अब या जो टर्मिनल ब्रोंक्यूल यानी सांस की आखिरी वाली नली है वो डैमेज हो गई तो हो गई, वो तो वापस ठीक होनी नहीं है। लेकिन हमारे लंग में इतना ज्यादा रिजर्व होता है कि हमें जरूरत है सपोज 4 मिलियन एल्वुलाई की या 5 मिलियन एल्वुलाई की अपना दिनचर्या चलाने के लिए, अपना जीवन जीने के लिए, लेकिन हमारे पास होते बहुत एल्वुलाई हैं। तो कुछ एल्वुलाई सुसुप्तावस्था में, यानी नॉन रिक्रूटेड हम बोलते हैं जिनको, सुसुप्तावस्था में पड़े रहते हैं। तो इनको एक्टिवेट करने के लिए, यानी जो डैमेज हो गए जो ऐसे ही पड़े हुए उनको एक्टिवेट करने के लिए हम गहरी सांस लें, प्राणायाम करें। और प्राणायाम करके जिस अगर गहरी सांस लेंगे तो उन एल्वुलाई को हम रिक्रूट कर सकते हैं, उनको हम दोबारा से खोल सकते हैं। तो डैमेज्ड एल्वुलाई काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो खुले हुए एल्वुलाई नहीं थे, नॉन रिक्रूटेड एल्वुलाई थे, वो खुल जाएंगे। यूनिट्स होती हैं जो सांस लेने की, वो खुल जाएंगी, तो वो फिर उनका जगह ले लेंगी। तो एक तो ये है, यानी इसमें एक्सरसाइज और प्राणायाम, रेस्पिरेटरी एक्सरसाइज और प्राणायाम का बहुत बड़ा रोल है। रेस्पिरेटरी फिजियोथेरेपी का बहुत बड़ा रोल है, चाहे वो फिजियोथेरेपी पैल्पेटरी हो, ऐसे थप्पी देना हो सीने की, या फिर वाइब्रेटर लगा करके फिजियोथेरेपी करानी हो। तो एक फिजियोथेरेपी का भी, तो एक तो प्राणायाम का रोल, एक्सरसाइज का रोल है, दूसरा फिजियोथेरेपी का रोल है, तीसरा बताया आपको कि बचाव। तो वो भी एक तरह से मैनेजमेंट में भी आता है कि इन सब चीजों को बचाव करें तो ये एग्रीवेट नहीं होगा। ये एक्यूट एक्सरसेशन ऑफ सीओपीडी एक होती है दिक्कत, एक्यूट एक्सेसरेशन ऑफ क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज। ये बेसिकली या तो कोई ऐसा एलर्जन हो जाए जिसमें कि मरीज जो कि लंग में स्पाज्म करा दे, या वायरल इन्फेक्शन हो जाए जो कि टर्मिनल ब्रोंक्यूल में स्वेलिंग करा दे। तो जब भी कभी स्वेलिंग हो जाएगी, या एलर्जी की वजह से, चाहे एलर्जी हो चाहे इन्फेक्शन हो, दोनों में ही स्वेलिंग होती है लंग्स के छोटी रास्ताओं में। जब भी स्वेलिंग होगी तो सांस लेने में तकलीफ होगी, दिक्कत होगी, सांस बाहर नहीं निकलेगी, कोई रास्ता ऐसे ही कमजोर था और कमजोर हो जाएगा। तो और नॉर्मली जो सीओपीडी के मरीज हैं यूं ही चलते रहते हैं, इन्हें किसी मेडिसिन की आवश्यकता नहीं होती, सिर्फ प्राणायाम से, एक्सरसाइज से, रेस्पिरेटरी फिजियोथेरेपी से, इसी से इनका काम चलता रहता है। और लेकिन अगर एक्यूट एक्सेसरेशन ऑफ सीओपीडी हो जाता है तब इनको फिर जरूरत पड़ती है इलाज की, और कुछ मेंटेनेंस इलाज भी होता है। अभी हम बात कर लें कि एक्यूट एक्सेसरेशन ऑफ सीओपीडी क्या है। नॉर्मली ये मरीजों की सांस फूलती है, हल्की फुल्की कभी कभी खांसी आती रहती है, और ये दिनचर्या चलती रहती है, इनकी एक्सरसाइज टॉलरेंस ठीक ठाक होती है। लेकिन जब भी कभी एक्यूट एक्सेसरेशन ऑफ सीओपीडी होगा, यानी एक्सेजरेट हो जाएगी इनकी लक्षण। एक्सेजरेट का कारण अभी हमने बताया ही आपको, एक्सेजरेट हो जाएंगे लक्षण, बहुत ज्यादा सांस फूलने लगेगी, और खांसी बहुत ज्यादा आने लगेगी, अगर वायरल है तो बुखार भी होने लगेगा, सांस तेज तेज चलने लगती है, इनकी मांसपेशियों में जो, क्योंकि ज्यादा सांस लेने की वजह से फेफड़े की मांसपेशियों में दर्द होने लगता है। तो ऐसी स्थिति में इन मरीजों के लिए हमें फिर अस्पताल में भर्ती करना पड़ता है। और जो नॉर्मल मरीज होते हैं उनमें अगर थोड़ी बहुत सांस फूली भी है, एक्यूट एक्सेसरेशन नहीं हुआ है, तो नॉर्मली या तो ब्रोंकोडायलेटर्स होते हैं, उस पर मैनेज हो जाते हैं। ब्रोंकोडायलेटर्स में हमारे गोलियां आती हैं, टेरिफाइलिन की, एसिड्रोफाइलिन की, इस तरह की गोलियां आती हैं, या हमारे बीटा ब्लॉकर्स होते हैं, बीटा 2 एगोनिस्ट कुछ दवाइयां होती हैं, सॉल्बुटामोल टाइप की दवाइयां होती हैं, वो होती हैं, या हम इनहेलर्स ले लेते हैं, रोटा हेलर्स ले लेते हैं, यानी किसी तरह से या तो डायरेक्ट फेफड़े में ब्रोंकोडायलेटर्स भेज देते हैं, या हम ओरल रूट से ब्रोंकोडायलेटर्स भेज देते हैं, दे देते हैं, उनको दवाई दे देते हैं। तो टैबलेट्स भी उसकी आती हैं, और हमारी एस्थेलिन की, हमारी नेबुलाइजर्स भी आते हैं, और एस्थेलिन के इनहेलर्स भी आते हैं, रोटा हेलर्स आते हैं, बहुत सारी डिवाइसेस हैं जिनके जरिए से हम ये ब्रोंकोडायलेटर्स लंग्स तक पहुंचा देते हैं। जो मेंटेनेंस थेरेपी इनमें देनी होती है तो हम रोटा हेलर या फिर इनहेलर से इनको देते रहते हैं। लेकिन जब भी कभी एक्यूट एक्सेसरेशन होगा, फिर हमें वो कारण ढूंढना होगा कि एक्यूट एक्सेसरेशन क्यों हुआ,
सपोज वायरल है तो वायरल में फिर फीवर भी होगा, उसको दूसरे लक्षण भी आएंगे। और वायरल सिर्फ वायरल ही नहीं रहता, जब भी कभी वायरल फीवर होगा या वायरल एक्यूट एक्सेसरवेशन होगा या फिर एलर्जिक एक्यूट एक्सेसरवेशन होगा, तो ऐसी स्थिति में इनिशियली तो ये होते हैं एलर्जिक या वायरल, लेकिन लेटर ऑन चूंकि अब वो पैसेज बंद हो गया, सिक्रीशंस अंदर इकट्ठे होने लगे, इंसिप्सेट होने लगे अंदर सिक्रीशंस एल्विलाई की यूनिट्स में, तो वहां पर बैक्टीरिया भी ग्रो करने लगते हैं। तो अल्टीमेटली बैक्टीरियल इन्फेक्शन, लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन भी साथ में हो जाता है। और फिर हमें इसमें एंटीबायोटिक की भी जरूरत पड़ती है। और ये देखा है एलर्जिक कितने होते हैं, अगर एलर्जिक कारण है तो ऐसी स्थिति में हमें एंटी एलर्जिक भी देनी पड़ती है, जैसे बीटा जो एंटी हिस्टामिन्स होती हैं, चाहे वो हमारे किसी भी क्लास की 1 2 3 क्लासेस होते हैं इनके, कुछ भी अगर एग्जाम्पल दें तो सिट्रजिन है, फिक्सोफेनाडिन है या ब्लास्टिन है, इस तरह की गोलियां हमें देनी पड़ती हैं। तो एक तो ब्रोंकोडायलेटर्स हो गए, सेकंड जो हमारी ड्रग है वो एंटी एलर्जिक हो गई। अगर तब भी रिस्पॉन्ड नहीं करते हैं तो फिर हम स्टेरॉइड भी देते हैं। स्टेरॉइड हम नेबुलाइजर से भी दे सकते हैं, नेबुलाइज फॉर्म में। हम स्टेरॉइड इनहेलर से, रोटाहेलर से, जो डिवाइसेस होती हैं उनमें कैप्सूल डाल के, या पंप होता है उसमें ऑलरेडी फिल्ड होती है गैसेस स्टेरॉइड की और ब्रोंकोडायलेटर्स की, तो वो हम दे देते हैं मरीज के लिए। वो 2 पफ लेता है और उससे उसको आराम हो जाता है, तो किसी फॉर्म में। तो अब जो एक्यूट एक्सेसरवेशन में हमें एक तो एंटीबायोटिक की भी जरूरत पड़ेगी, ब्रोंकोडायलेटर्स की भी जरूरत पड़ेगी, एंटीहिस्टामिनिक की भी जरूरत पड़ेगी। अगर जरूरत हुई, सपोज रेस्पिरेटरी सिंसिटियल वायरस है या ऐसा कुछ हमें वायरस लगा कि इसमें एंटीवायरल काम कर सकती है, तो एंटीवायरल की भी जरूरत पड़ेगी। या कई बार H1N1 है और हमें एंटी फ्लू देना है, टाइम फ्लू देना है, तो उसको भी देने की जरूरत पड़ सकती है। या कई बार फंगल कॉज होता है एक्यूट एक्सेसरवेशन का, तो हमें एंटी फंगल भी देना पड़ जाती है। और चूंकि वहां पे इन्फ्लेमेशन बहुत ज्यादा होता है, तो उस इन्फ्लेमेशन को, इन्फ्लेमेशन मतलब सूजन, लंग्स के अंदर सूजन बहुत ज्यादा होती है, तो सूजन को कम करने के लिए हमें स्टेरॉइड भी देना पड़ जाता है और बाकी सपोर्टिव मैनेजमेंट देना पड़ता है। अगर ये एक्यूट एक्सेसरवेशन बहुत ज्यादा हो जाए, इतना हो जाए कि मरीज ऑक्सीजन मेंटेन ना कर पाए, या इतना हो जाए कि मरीज कार्बन डाइऑक्साइड बाहर ना निकाल पाए, तो अब और प्रॉब्लम हो जाती है। फिर इस तरह के मरीज आईसीयू में जाने लगते हैं, भेजना होता है मरीजों को, या तो हाई डिपेंडेंसी यूनिट में या इंटेंसिव केयर यूनिट में इनको भेजना होता है। अब इंटेंसिव केयर यूनिट में इनके इलाज में इन दवाइयों के अलावा और बढ़ोतरी हो जाती है पाइप, जिसमें बाई लेवल पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन देते हैं। एक मशीन होती है जिससे कि हम ड्यूरिंग इंस्पिरेशन प्रेशर थोड़ा ज्यादा वाला सांस देते हैं, ड्यूरिंग एक्सप्रेशन एक पॉजिटिव प्रेशर मेंटेन करके रखते हैं। जो पॉजिटिव प्रेशर मेंटेन करता है वो इसके एयरवेज को खोल के रखता है। हम यही चाहते हैं, क्योंकि एयरवे कोलैप्स हो रहे हैं, एयरवे कोलैप्स हो रहे हैं तो बाहर गैस नहीं निकल रही, बाहर गैस नहीं लेकर निकल रही तो कार्बन डाइऑक्साइड पास आउट नहीं हो रही। तो ये टाइप 2 रेस्पिरेटरी फेलियर बोला जाता है। और कार्बन डाइऑक्साइड वॉश ना होने की वजह से CO2 नार्कोसिस हो जाती है। कार्बन डाइऑक्साइड एक सोमनोलेसेंट यानी नार्कोटिक्स की तरह काम करती है। मरीज फिर बेहोश होने लगते हैं और गफलत में चले जाते हैं, बेहोश होने लगते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड का जो असर है एक नार्कोटिक की तरह दिमाग पे होता है। तो बाईपैप लगा देंगे, एल्विलाई टर्मिनल ब्रोंक्यूल्स खुल जाएंगे और वो गैस बाहर निकल जाएगी, कार्बन डाइऑक्साइड, मरीज ठीक हो जाता है। तो एक तो ये हो गया। दूसरा, कि चूंकि अब सांस इनकी अब एम्फाइसीमा है, उसमें बहुत सारी कैविटीज होगी, इतने एल्विलाई बचे ही नहीं है कि वो ऑक्सीजनेशन प्रॉपर दे सके। क्योंकि ऑक्सीजन तो जो जा रही है वो एल्विलाई से कैपिलरी में जा रही है, ब्लड की खून पतली नलियों में जा रही है। अब इतने एल्विलाई नहीं बचे हैं, सब डैमेज हो गए, तो ऑक्सीजनेशन भी पूरा नहीं होता है। तो ऑक्सीजनेशन पूरा करने के लिए हाई फ्लो ऑक्सीजन हमें देनी पड़ती है। हालांकि इनिशियली हाई फ्लो ऑक्सीजन नहीं देनी चाहिए, ज्यादा ऑक्सीजन नहीं देनी चाहिए। उसका कारण ये है कि इनमें हाइपोक्सिक ड्राइव नाम की चीज एक होती है। जैसी गलतियां कर देते हैं इनिशियली कि इस तरह के मरीज आते हैं इमरजेंसी में और उनको ऑक्सीजन लगा दी जाती है और हाई कंसंट्रेशन में ऑक्सीजन को दे दी जाती है। तो इन मरीजों में एक हाइपोक्सिक ड्राइव होती है। इनका ब्रेन पे एक कम लेवल के ऑक्सीजन पे सांस देने की जो स्टिमुलस देना, क्योंकि सारा स्टिमुलस हमारा जो कब सांस लेनी है हमें, ये ब्रेन से ही आ रहा है। तो ब्रेन कम लेवल की ऑक्सीजन पे स्टिमुलस देना शुरू करता है। यानी नॉर्मली सपोज हमारे ऑक्सीजन की मात्रा ब्लड में थी 90-95 के आसपास, तब ब्रेन कहता था कि हर 2 मिनट, हर जो है 1 मिनट में 15 बार
स्टिमुलस छोड़ेगा, जिससे 15 बार या 20 बार सांस लेगा मरीज को, इस तरह से लेगा। लेकिन ये टॉलरेट कर लेते हैं कि किसी की 50 भी अगर ऑक्सीजन है, PO2 पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन ब्लड में है, तब जाके ब्रेन स्टिमुलस देता है। वो उसके लिए एक तरह से समझिए अडेप्ट हो जाता है, कम ऑक्सीजन के लिए भी वो उतना स्टिमुलस देने के लिए। तो हाइपोक्सिक ड्राइव, अगर हम ऑक्सीजन पूरी कर देंगे तो हाइपोक्सिक ड्राइव रहेगी नहीं, ब्रेन को पता ही नहीं लगेगा कि ऑक्सीजन कम हो रही है, क्योंकि ब्रेन तो ऑक्सीजन कम रीड कर रहा है और पता लगता है ऑक्सीजन उसने अब रीड करना शुरू कर दिया 50, अब उसके लिए आपने बढ़ा के रख दिया उसको सपोज 80 कर दिया है, तो ब्रेन को पता नहीं लगेगा कि हाइपोक्सिया हो रही है, तो सांस देने के लिए स्टिमुलस ही नहीं देगा। स्टिमुलस नहीं देगा तो हाइपोक्सिक ड्राइव चली जाएगी और रेस्पिरेटरी अरेस्ट हो जाएगा। रेस्पिरेटरी अरेस्ट का मतलब हुआ कि सांस देना रुक जाएगा मरीज का। सांस देना रुकेगा तो कार्बन डाइऑक्साइड और बढ़ जाएगी, ऑक्सीजन पूरी नहीं होगी, और जब ऑक्सीजन पूरी नहीं होगी तो फिर अल्टीमेटली वो हार्ट पे भी, उसका दिल पे भी अरेस्ट हो जाएगा, कार्डियक अरेस्ट हो जाएगा। एक तो ये बात हुई। दूसरा, इसका असर देखा गया है कि ये जब लंबे समय तक ये मरीज COPD वाले होते हैं, इनमें जो लंग्स डैमेज हो जाते हैं, डैमेज होते होते लंग्स के अंदर का प्रेशर, जिसको पल्मोनरी हाइपरटेंशन बोलते हैं, बढ़ना शुरू हो जाता है। जब पल्मोनरी हाइपरटेंशन होता है और हमारा ब्लड पूरा हार्ट से होता हुआ, लंग से होता हुआ, लंग से होकर के ऑक्सीजनेट होकर के हार्ट में जाकर के फिर सर्कुलेशन जाता है, पूरी बॉडी में जाता है, बॉडी से फिर हार्ट फेफड़ों में आता है, और फेफड़ों से फिर उसको ऑक्सीजनेट करके फिर हृदय में चला जाता है। तो ऐसी स्थिति में ये बहुत लंबे समय तक लंग्स के अंदर का प्रेशर बढ़ने की वजह से जो ब्लड शरीर से लंग्स के अंदर उतना नहीं जा पाता, तो एक बैक प्रेशर बनता है। वो बैक प्रेशर किस पे बनेगा? राइट साइड ऑफ हार्ट पे बनेगा। तो राइट साइड हार्ट फेल होने लगता है, जिसको राइट वेंट्रिकुलर फेलियर बोलते हैं। और राइट हार्ट फेल होगा तो फिर सूजन आना शुरू हो जाएगी, लिवर पे सूजन आएगी, स्प्लीन पे सूजन आएगी, पैरों पे सूजन आ जाएगी, चेहरे पे सूजन आ जाएगी, यानी मरीज CHF में भी चला जाता है। ऐसा मरीज CHF होगा तो उस कंडीशन में बाकी हार्ट की बीमारियां भी, चाहे एरिथमिया हो यानी हार्ट की हृदय की गति है, ये भी गड़बड़ाने लगती है। तो इसको भी हमें फिर, अब ये वहीं हम अभी बात कर रहे हैं सीरियस जो ICU वाले मरीज हैं उनकी उनकी बात कर रहे हैं। इस बीमारी का एक नाम भी दिया हुआ है, कॉर पल्मोनेल। तो ऐसे मरीजों में, कार पल्मोनेल के मरीज होते हैं, उनमें जो सांस की मर्ज तो है, COPD तो ही है, साथ ही साथ हृदय पे भी असर आ गया, यानी CHF भी हो गया। तो ऐसे मरीजों में फिर हमें जो बैक प्रेशर कम करना है, बैक प्रेशर कैसे कम करेंगे? हम डायरेटिक दे दें, पानी पेशाब के रास्ते से बाहर निकाल दें। तो डायरेटिक देते हैं और पानी पेशाब के रास्ते से पानी बाहर निकल जाता है, पानी की मात्रा शरीर में कम होती है, हार्ट पे लोड कम होता है, मरीज इंप्रूव कर जाता है। तो इस तरह से हम इन मरीजों का इलाज एंटीबायोटिक से, एंटी फंगल से, एंटीवायरल से, ब्रोंकोडायलेटर से, स्टेरॉइड से, एंटीहिस्टामिनिक से, डायरेटिक से, बाईपेप से, वेंटिलेटर से, ये एडवांस जैसे हम इसका इलाज करते चले जाते हैं और इनको मॉनिटर भी करते रहते हैं। समय समय पे हम इनकी आर्टियल ब्लड गैस एनालिसिस करते रहते हैं और उसके अकॉर्डिंग हम कितना ऑक्सीजन रखनी है, क्या वेंटिलेटर की सेटिंग रखनी है, ये सब हम डिसाइड करते हैं और मरीजों को देते जाते हैं।